एक्सटेंड होने वाला था गाइस। हेलो गाइस, बहुत दिनों के बाद आप सबसे मिल रही हूँ। हाय बोलो। टाटा। गाइस आज हम लोग जा रही है बेंटल गेट पे, कुछ काम है, चलो हम लोग के साथ। तो गाइस दिवाली डेकोरेशन। गाइस अब सबसे कहना भूल गया है, हैप्पी दिवाली गाइस। आप सबको हम लोग की तरफ से हैप्पी दिवाली। ये देखो हम लोग को उस तरह भी जाना पड़ेगा। कैसा कैसा हो गया, रोड कंस्ट्रक्शन हो रहा है ना, चलो उस तरफ। ऐसे रोड कंस्ट्रक्शन चल रही है इसलिए हम लोग उस तरफ जाना पड़ेगा चल के। आयु आयु वीडियो खाला में गाहे दे। गाइस अभी हम लोग खाने के लिए आ चुके हैं। क्या खाएंगे देखते रहिए। हम लोग ने ऑर्डर कर लिया है, अभी हम लोग आराम से बैठ रहे हैं। देखिए पागल हो चुका है। मैं खिला रही हूँ ना इसको, देखो इसका नया जीन्स आज फर्स्ट टाइम पहना है। ये देखो पूजा में खरीदा था पहनने के लिए, लेकिन नहीं पहना, आज पहन रही है फर्स्ट टाइम। तो गाइस आ गया चिकन फ्राइड राइस। कैसा है, खाओ, चटनी डालो, खा के देखो। ये तुम्हारे लिए। ठीक है, ये मेरा है गाइस, खाओ। रुक रे, इतना गरम है। खाओ, कैसा है, स्पाइसी नहीं लगा? मैं चटनी डाल के खाती हूँ गाइस। सॉरी बहुत गर्म है। लो, कितना चाहिए ले लो। और नहीं खाएगी ना? खाऊंगी। ऐसा लगा गाइस हम लोग पेट पूजा करने के बाद एक जूस का बोतल खरीदा था, और हम लोग पानी बोतल नहीं लिया था ना, इसलिए हम लोग को बहुत पानी प्यास लगा था और मैं ओवर ही पी लिया था। और इस पागल लड़की बहुत ही हंस रही थी, और मैं कैमरामैन का तरह, रिपोर्टर का तरह जूम जूम करके वीडियो बना रही थी। गाइस मेरा बहन बहुत ही एक्साइटेड था और पोस्ट दे रही थी, वो दिवाली वाला मोस्ट ट्रेंडिंग वाला गाना बजा रही थी। मैं भी गा के सुनाती हूँ। जलते दिए बितानी तेरा साए में बितानी तेरा साए में। गाइस आप लोग शेरों को फोटो क्लिक करती नहीं करती, लेकिन हम लोग का कंपल्सरी है। गाइस एक्सीडेंट हो गया था, पैसेंजर लोग को कुछ नहीं हुआ है, बच गया है। क्या हुआ? क्या?
गाइस इसका आधार कार्ड पैन कार्ड लिंक नहीं हुआ था बैंक में, और आधार कार्ड लिंक नहीं हुआ था बैंक में अकाउंट के साथ, इसलिए गई थी। लेकिन सब दुकान बंद था, जीरोस करने वाली थी। बैंक खुला है लेकिन, और जाके फिर से फ्रूटी पीने के लिए मिला, और लेकिन मेरे वजह से मेरा कुछ काम नहीं हुआ, लेकिन फ्रूटी पीने के लिए मिला। और फिर से, और मेरा पैर क्या बोलता है इसको, फट गया इसका पैर। हाँ हील पहना था ना, हील पहना था, इसलिए मेरा पैर नहीं चल। मस्त जोक मारा रे, ये हंस रहे हलकट हंस। मेरा पैर नहीं चल सकती, और सॉरी गाइस, और नहीं चल सकती गाइस, बहुत दर्द कर रही है, फिर भी मैं जट सहन कर रही हूँ गाइस। अभी घर जा रही हूँ, हम लोग पहुँचने ही वाली है। इसका हेयर सभी नहीं चल पाती है गाइस, एक थप्पड़ मार के उड़ा देगा। मुश्किल से चलती है ये, इसका हेयर से ऐसे करके चलती है। और बाय बाय गाइस, मैं घर में जाके अभी सोने जा रही हूँ। इससे पहले कि ये मुझे मारे, टाटा गाइस आप लोग को तो नहीं दिखा सकती बिहाइंड द सीन, इसका क्या हालत होगा अभी, देखते रहिए गाइस। बाय बाय गाइस, अगले नेक्स्ट वीडियो में फिर से हम लोग मुलाकात होगी। क्या अकेले हंस रही है, ये देखो मेरा बैग भी देखो। ओके गाइस बाय, टाटा। अच्छा।